दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं फिर से आपका स्वागत कर दूं और आज की इस वीडियो में करेंगे Oppo Reno 10X Zoom का अनबॉक्सिंग। तो चलिए फिर इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ये दोस्तों Oppo का Reno फोन और इसका करने वाले थे आज की इस वीडियो में अनबॉक्सिंग। तो चलिए सबसे पहले करेंगे यहाँ से इसको कट, यानी कि इसकी जो पैकिंग है, यानी कि जो फिलहाल जो हमें Amazon की पैकिंग है। तो फर्स्ट ऑफ एक आपको इनवॉइस इसके अंदर देखने को मिलेगा और सेकंड जो है आपको इसके अंदर आपका Oppo Reno देखने को मिलेगा। तो ये है Oppo Reno का बॉक्स। तो ये दिखेगा आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा Oppo Reno और काफ़ी लॉन्ग साइज है इस बॉक्स है। तो ओप्पो की कुछ ब्रांडिंग के साथ यहाँ पे बिल्कुल सील्ड है और कुछ यहाँ पे हो सकता है स्पेसिफिकेशन बारे में कुछ दिया गया है। तो मैं आपको मैक्सिमम रिटेल यूनिट जो है इसका लगभग 39,990 रुपये है और इसके अंदर आपको हैंडसेट, ईयरफोन, USB, वन सिम इजेक्टर जो चीज़ है वो साथ में मिल जाती है। एक बात, इस फ़ोन के अंदर आपको ईयरफोन भी देखने को मिल जाता है और इस फ़ोन के अंदर कैमरा क्वालिटी 48 मेगापिक्सल प्लस 5 का इसके अंदर, यानी कि रियर कैमरा है, प्लस आपको फ्रंट कैमरे की मैं बात करूँ तो वो मिलता है आपको 16 MP का। तो चलिए करते हैं इसका फटाफट अनबॉक्सिंग। तो ये निकल गया ओप्पो का रेनो और तो इसके अंदर आपको मैनुअल गाइड देखने को मिलेंगे और ये ओप्पो का रेनो स्मार्टफोन और इसके अंदर आपको देखने को मिलेगा आपके फ़ोन का फर्स्ट ऑफ एक USB केबल, उसके नीचे आपको सिम इजेक्टर पिन देखने को मिलेगी। साथ में आपको मिलता है एक हार्ड टाइप का केस कवर। साथ में मिलते हैं आपको एक ईयर पीसीज, यानी कि ईयरफोन, और साथ में मिलता है आपको एक पावर अडेप्टर जो है वोक चार्जर, यानी कि 3.0 का जो सपोर्ट करता है। तो वोक चार्जर तो नहीं है, नॉर्मल चार्जर है, यानी कि 5 वोल्ट और 4 एम्पेयर का, यानी कि नॉर्मल चार्जर, इतना फास्ट चार्जिंग नहीं है। बट ये जो फ़ोन है वो यानी कि 3.0 को सपोर्ट करता है, यानी कि फ्लैश चार्जर, यानी कि वोक चार्जर जिसे हम कहते हैं। तो चलिए एक बार इनको कर लेते हैं थोड़ा साइड में। तो ये दोस्तों ओप्पो का रेनो स्मार्टफोन जिसके अंदर आपको 48 मेगापिक्सल का डुअल रियर कैमरा देखने को मिलता है और चलिए इसको करते हैं। तो इसको चलिए इसको रैपर से निकालते हैं। तो ये हमारे रैपर से निकल गया ओप्पो का रेनो 2 स्मार्टफोन। तो कुछ इस प्रकार से ओप्पो रेनो का जो डिज़ाइन दिया गया है फ़ोन का। कुछ मैं आपको इस फ़ोन के स्पेसिफिकेशन के बारे में बताता हूँ। तो फर्स्ट ऑफ मैं बात करूँ बैक की तरफ की, तो आपको 48 प्लस 5 मेगापिक्सल का डुअल रियर कैमरा, नीचे ये क्या है, फ्लैश में भी फ्लैश है और ओप्पो की ब्रांडिंग के बाद। और ऊपर की तरफ मैं बात करूँ तो यहाँ पे आपके दिया गया है एक आपका रिसीवर स्पीकर, एक नॉइस कैंसलेशन के लिए माइक, और ऊपर की तरफ आपको फ्लैश, यानी कि आपका फ्रंट कैमरा, पॉपअप फ्रंट कैमरा लगा लीजिएगा। और साइड की तरफ मैं बात करूं तो आपको मिलती है पावर बटन और यहीं पे आपको दिया गया सिम इजेक्टर, यानी कि आपका जो सिम ट्रे है। एक बार चलिए मैं इसको बाहर निकालता हूं और उसके बाद चेक करते हैं। तो ये यहाँ पे दो आप नैनो सिम इसके अंदर एक साथ लगा सकते हो,
यानी कि आपको हाइब्रिड वगैरह सिम स्लॉट बिल्कुल देखने को नहीं मिलेगा। और इस तरफ की मैं बात करूँ तो पावर बटन, और नीचे की तरफ मैं बात करूँ तो आपको ऑडियो जैक, माइक, आपका 3 यानी कि टाइप सी पोर्ट, चार्जिंग पोर्ट, और आपके फ़ोन का स्पीकर यानी कि रिसीवर स्पीकर। तो चलिए इसको करते हैं फटाफट ऑन। और इस फ़ोन के अंदर बैटरी अंदर ही इंक्लूड है। तो ओप्पो डिजाइन पावर बाय एंड्रॉयड, यानी कि ये ओप्पो का रेनो। तो चलिए कर लेता हूँ मैं इसको स्टार्ट। तो दोस्तों हमारा फ़ोन वो बूट होके स्टार्ट हो गया। तो कुछ इस प्रकार से फ़ोन का डिज़ाइन और लुक है, काफ़ी स्लिम और प्यारा डिज़ाइन दिया गया है। तो चलिए पहले करते हैं इस फ़ोन का कुछ कैमरा सैंपल टेस्ट। और करते हैं इस फ़ोन का फ्रंट सेल्फी। तो देखिएगा फ्रंट सेल्फी जैसे, यानी कि जैसे आप फ्रंट फेसिंग कैमरा ऑन करते हैं तो इसका सेल्फी मोड है जो ऑन हो जाता है। तो चलिए पिक कर लेते हैं। तो चलिए फोटो वगैरह हमने ले लिए। तो देखते हैं कैसी क्वालिटी वगैरह इसमें आती है। यानी कि इसके फ़ोन का 48 मेगापिक्सल, और फ्रंट कैमरा की मैं बात करूँ तो आपको मिलता है 16 मेगापिक्सल। तो पहले मैं फ्रंट कैमरा की टेस्ट करता हूँ। तो काफ़ी देखिएगा, काफ़ी अच्छी इमेजेस है जो 16 मेगापिक्सल का जो कैमरा दिया गया है। और इस फ़ोन के बैक कैमरा की मैं क्वालिटी की बात करूँ तो 48 मेगापिक्सल कैमरा है, काफ़ी अच्छी लाइटिंग में फ़ोटो वगैरह ले रहा है। और कुछ हो, चलिए चलते हैं इस फ़ोन के अबाउट सेक्शन में। तो इस फ़ोन का सिस्टम, अबाउट फ़ोन, और अबाउट फ़ोन में बात करूँ तो डिवाइस नेम ओप्पो रेनो, मॉडल नंबर CPH1917। कलर ओएस की मैं बात करूँ तो 6.0 का मिलता है। एंड्रॉयड वर्जन की मैं बात करूँ तो 9 मिलता है। प्रोसेसर की मैं बात करूँ तो क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 710 का इसके अंदर ऑक्टा कोर यानी कि प्रोसेसर देखने को मिलता है। रैम की मैं बात करूँ तो 8 GB, और 128 GB में से आपको 103 GB का अवेलेबल स्पेस मिलता है। तो ये थी इस फ़ोन के बारे में कुछ बातें। तो आशा करता हूँ कि दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, साथ में इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा जिससे वो भी इस वीडियो को देख पाए। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, गुड बाय। फिर मिलते हैं आपसे एक नई वीडियो लेकर और एक नए टॉपिक पर। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो।